वाला ट्रक बहुत बेहतरीन है गाइस। आप सब देख सकते हैं कितना जी गजब। हम लोग निकले हैं कुछ सर्च करने के लिए और देखते हैं कहीं हमें कुछ अच्छा मिल जाए। अरे बच्चों ये देखो, ये इतना बड़ा वॉशिंग मशीन और इसमें क्या है, ओह माय गॉड, इसमें तो पूरा एकदम खिलौनों से भरा हुआ एक झोला है भाई। इसमें क्या क्या है निकाल के देखते हैं। इसमें तो कई सारे दिख रहे हैं भाई, कैप्टन अमेरिका है, आयरन मैन है, बढ़िया बढ़िया ट्रैक्टर है। तो भाई ये कूड़े में की तरह क्यों पड़ा हुआ है? ये वॉशिंग मशीन भी तो पुराना लग रहा है। चलो इसको निकाल के ले चलते हैं गाइस, इसको हम लोग अपने घर पे खोल के देखेंगे। ओह नो, ये निकल नहीं रहा है, बहुत सारा है इसमें आइटम। जल्दी निकालो निकालो इसे। निकल गया। अब देखते हैं गाइस इसमें क्या क्या है और फिर इसको हम लोग खोलते हैं। आइए, इसके बाद इसको खोला जाए। वाह वंडरफुल, ये क्या है भाई? और ये देखिए गाइस एकदम ये तो पूरा 360 रोटेट हो रहा है। वाह, इसमें तो स्पाइडरमैन भी बैठा है। वाह अमेजिंग। अरे वाह गाइस, सिद्धू मूसेवाला आगे वो बना हुआ है गाइस। बहुत ही गजब का चीज है, लेकिन ये सब कूड़े में कौन फेंक के गया था? और क्या क्या है इसमें देखते हैं। ये एक ट्रैक्टर हमें दिखी जो कि थोड़ी फंसी हुई है। वाह, एक और ट्रैक्टर मिली गाइस, ये तो और उससे भी अच्छी और बड़ी भी है। इसमें कैप्टन अमेरिका बैठा हुआ है। इसमें कैप्टन अमेरिका बैठा हुआ मिल दिख रहा है। अरे वाह, और देखते क्या बात है। और क्या है इसमें? और इसमें ये है अपना आयरन मैन। वाह आयरन मैन, ये तो उड़ गया। और क्या? अरे चाचा नमस्ते। थैनोस भाई भी अपना है इसमें। और क्या है गाइस? और जल्दी जल्दी निकाली, इसमें बहुत सारे आइटम्स हैं। हमें वाह, ये तो बहुत क्या है ये? वाह वाह भाई, क्या चीज है भाई साहब, क्या हेलीकॉप्टर एकदम बेहतरीन सा। और क्या है इसमें? और इसमें मॉन्स्टर ट्रक है भाई। वाह, ये स्टंट ट्रक है। ये तो बहुत बढ़िया है। और क्या है? एक और मॉन्स्टर ट्रक मिला हमें। अरे वाह, ये दोनों बहुत तगड़े स्टंट करते हैं भाई। यहाँ एक बार स्टंट हो जाए। इधर से ये आप पकड़िए सर। 1 2 3। वाह, एक बार फिर तो दिखाते हैं। ये देखिए बहुत ही खतरनाक। ये तो बहुत तगड़ा है गाइस। ओ नो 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 नो, इसमें कुछ दिखा मुझे। और फिर और देखते हैं इसमें और क्या क्या है। और इसमें एक ये देखो क्यूब। अरे वाह, ये देखिए गाइस कितना तगड़ा सा क्यूब है, छोटा सा प्यारा लग रहा है, कितना मस्त है। और ये हल्के चाचा हमारे। अरे भाई एकदम चिके चिके चिके। वाह हल्कू, और हल्कू भाई तो बहुत ताकतवर इंसान है, उड़ा दो साले। ये हल्क का तोप वाली जिप्सी भी है भैया। ओ भाई साहब, ये तो बहुत तगड़ा है भाई, ये बहुत तगड़ा है गाइस। आप सब लोग देख सकते हैं इसको, कितना बेहतरीन सा तोप वाला एकदम लग रहा है, चल भी रहा है खूब एकदम मस्त सा। और क्या रुक, और फिर उसके बाद ये देखिए गाइस, एक बहुत गजब का हेलीकॉप्टर है जो ये उड़ता है। आप सब देख सकते हैं हमारे पास बहुत बढ़िया आइटम मिल गया गाइस। ये पता नहीं ये सब कूड़े में कौन रख देता है गाइस। और फिर ये देखिए हमारा एक और गजब का एक जेसीबी मिला गाइस, ये बहुत ही स्टंट कर रहा है। ये आयरन मैन को उठा कर दो, ये दे आयरन मैन उठ के बैठ गया। और ये अल्लाह हल्कू चाचा जैसे लोगों को खचाखच उठा के फेंकता है गाइस, बहुत तगड़ा है गाइस। वाह, और क्या है? अरे वाह, एक लैम्बोर्गिनी मिली गाइस। सब देख सकते हैं इसका मॉडल कितना मॉडिफाइड है गाइस। इस पे देश का झंडा भी लगा हुआ है, एकदम बेहतरीन सा और बहुत ही तगड़ा ये चलता है गाइस। देखिए एक्सीडेंट वगैरह भी कर देता है। और क्या है? ओ नो, एक और हमें बुगाटी जैसी गाड़ी मिली है गाइस। आप सब इसका मॉडल देख रहे हैं कितना तगड़ा है, मॉडल भी बेहतरीन सा एकदम मॉडल है, और ये चलती है एकदम, देख सकते हैं गाइस। पता नहीं सब ये सब कूड़े में कौन फेंक देता है गाइस। और फिर उसके बाद इसमें एक हमें मिला है एक बेहतरीन सा ट्रक। अरे वाह, ये तो मेला पिक्चर वाला ट्रक है, बहुत बेहतरीन है गाइस। आप सब देख सकते हैं कितना जी गजब का टॉयज है गाइस। और भी इसमें बहुत सारे चीज़ है, आप सबको देख सकते हैं। ये देखिए गाइस, देखिए मॉन्स्टर ट्रक मिला, इसका तो पहिया नहीं है, इसको बेकार है, इसको मैं फेंक देता हूँ गाइस, नहीं मुझे अच्छा लगा। और क्या है? अरे वाह गाइस, ये देखिए गजब का ऑटो है, आई ऑटो बहुत बढ़िया, इस पे छोटा भीम बना हुआ है, बहुत ही मस्त लगता है ये मुझे। और क्या है गाइस? और क्या है?
ये क्या है? ये तो मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा। लग रहा है ये पीछे का ट्रॉली है भाई, ट्रैक्टर का। वाओ, इसको हटाओ। और क्या है गाइस, धीरे धीरे सब गाइस। एक देखिए, ये भी हमें एक मॉन्स्टर ट्रक मिला। ये भी बहुत ही बेहतरीन लग रहा है गाइस। इसकी स्पीड कितनी मस्त है गाइस। वाह गाइस, ये तो पूरा एकदम बेहतरीन है गाइस, मज़ा आ गया। और क्या है, ओह नो, ये देखिए गाइस कितना बड़ा जेसीबी मिला है मुझे। और इसके अंदर का पार्ट देखिए गाइस, कितना बड़ा, एकदम पूरा मिट्टी उट्टी। और ये देखिए 360 डिग्री रोटेट भी हो रहा है, जैसे कि कुछ अगर उठाना हो तुरंत ऐसे उठा लेगा और फिर उसे उठा के दूसरे जगह ये रख देगा। बहुत ही बेहतरीन है गाइस, बहुत ही बेहतरीन। और क्या है गाइस, इसका स्टंट मॉडल देख रहे हैं गाइस, कितना बेहतरीन सा लग रहा है। और ये हर एक चीज़ को उठा पटक कर देता है, उठा पटक। जैसे कि अभी मान लीजिए इसको पावर है गाइस, पावर बहुत बेहतरीन है गाइस। और क्या है, और भी इसमें बहुत कुछ है गाइस। ये देखिए गाइस, ये मुझे हल्कू की ट्रक लगती है, मॉन्स्टर ट्रक। और ये भी अपने आप में बहुत ही बेहतरीन है गाइस। और इस पे भी देखिए हमारे देश का तिरंगा, भारत माता की जय। जय हिंद दोस्तों। ये भी एक बहुत ही बेहतरीन सी गाड़ी थी गाइस। और धीरे धीरे पूरा झोला खाली हो चुका है गाइस। अरे बाप रे बाप, ये देखिए गाइस मुझे क्या मिला। अरे नो, मेरे हाथ में कुछ फंस गया। ये क्या है? ये तो किसी गाड़ी का वो लगता है, फेंक देता है इसको, ये किसी काम का नहीं है गाइस। और ये दोस्तों ये देखो, ये क्या है? ये तो कैप्टन अमेरिका का टांग है। किसने तोड़े था तो भाई फेंक देता। टांग किस काम की होती है? और फिर ये देखिए गाइस, ये भी हमारे पास एक प्यारा सा मिनी कार है। इसका भी डिज़ाइन काफ़ी अलग है, छोड़ते हैं इसको, भी किसी काम का नहीं है। और ये देखिए गाइस, ये हमारा एक फ्लाइंग वाला वो है, जेट है। और ये उड़ता भी बहुत बेहतरीन है। और क्या है गाइस, ये देखिए गाइस, इस पन्नी में कुछ बंद के पड़ा हुआ है। इसको हम लोग खोल के देखते हैं इसमें क्या है गाइस। तो इसको पन्नी हम लोग खोल रहे हैं, देखते हैं इसमें क्या है। और फिर देख सकते हैं गाइस, एक वो पुराने इसमें हम लोग को क्या क्या मिला है। ये सब इसी में पड़ा हुआ मिला था गाइस, पता नहीं कौन सा फेंक गया था। पूरी एनिमल का कॉम्बो। ओ भाई साहब, इसमें तो पूरे सारे जानवर है गाइस। ये कौन है? ये तो हमारा लायन चाचू है। और कौन कौन है गाइस? लायन चाचू, ओ नो, टाइगर चाचू भी हैं। ओ भाई साहब, बहुत सारे लोग हैं गाइस। और ये देखिए गाइस, ये तीनों लेपर्ड कितने तगड़े लग रहे हैं एक साथ। और क्या क्या है गाइस, और इसमें एक हमारा डायनो भी है भाई, डायनो। और क्या है, एक मंकी मैन भी है, मंकी मैन। तो शायद ये सब कुछ एक हमें पुराने से वॉशिंग मशीन में फेंका हुआ मिला था गाइस। और ये देखिए गाइस, एक यहाँ पे डॉगी भी है और कई चीज़ है। और ये देखिए एलिफेंट, राइनो, क्या क्या है गाइस, बहुत कुछ हमें मिला है गाइस। हम लोग की तो लॉटरी लग गई। आप लोग भी ऐसे पुराना टूटा वॉशिंग मशीन देखिए तो उसमें ज़रूर चेक करिए कोई उसमें खिलौना तो नहीं रखा है। और ऐसे ही झोला भर के खिलौना मिल सकता है आप लोगों को भी। वाह गाइस, ये देख सकते हैं गाइस क्या क्या मुझे मिला। ये देखिए कैमल कितना बेहतरीन लग रहा है। और ये देखिए गाँव। और ये देखिए हमको घोड़ा भी मिला गाइस। मज़ा आ गया गाइस, मज़ा आ गया। और ये देखिए गाइस कितना सारा खिलौना है, मज़ा आया गाइस। ठीक है गाइस, अगर आपको भी देखना है तो जल्दी जल्दी अपना वॉशिंग मशीन चेक करिए। और क्या पता उसमें आपको कोई खिलौना ऐसे रख के चला है। तब तक के लिए बाय बाय।